भाई सस्ता कराने के चक्कर में लोग फोन नहीं अपना डेटा उड़ा देते हैं। ये भाई आया था मेरे पास, मैंने बोला 1000 रुपए में काम हो जाएगा, लेकिन इसे महंगा लगा और चला गया दूसरी दुकान। अब हुआ क्या, वहां जाकर मदरबोर्ड की ऐसी हालत करवाई, सीपीयू के ट्रैक उड़ा दिए, यूएफएस के ट्रैक भी खत्म, मतलब पूरा गेम ओवर। फिर वापस मेरे पास आया, बोला भाई अब बना दो, डेटा चाहिए। अब मैंने बोला 2000 रुपए लगेंगे। तो बोलता है भाई पहले कम में बता रहे थे। मैंने कहा पहले सिंपल काम था, अब सर्जरी बन गया है। फिर बोलता है गलती मेरी थी। तो भाई गलती अपनी हो तो पैसा भी अपना ही लगेगा ना। अब पूरा बोर्ड रिपेयर करके ट्रैक रीबिल्ड करके फोन ऑन किया, डेटा भी सेफ निकाल दिया। लेकिन सीख क्या है, हर जगह सस्ता देखकर मत भागो, कभी कभी सस्ता पड़ता नहीं महंगा पड़ जाता है। काम हमेशा सही जगह कराओ।